A resistor held in running water carries electric current. Treat the resistor as the system. So इस क्वेश्चन में हमें उन्होंने दे के रखा है एक रेजिस्टर जो कि हेल्ड किया गया है रनिंग वाटर के अंदर, एंड दैट रनिंग वाटर कैरी उसके साथ साथ कैरी कर रहा है वो इलेक्ट्रिक करंट को. सो मैंने यहाँ पे एक सेटअप बना दिया, आप देख सकते हैं ये पार्ट, ये पोर्शन, ये एक रेजिस्टर है जिसके थ्रू किया जा रहा है करंट, और यहाँ से इस तरीके से पास हो रहा है इसके अंदर से वाटर. ओके, सो जैसे जैसे ये वाटर पास होगा तो ये रेजिस्टर इसको वाटर को हीट करने का काम कर रहा होगा, क्योंकि रेजिस्टर जब भी करंट पास करेंगे तो क्या प्रोड्यूस करेगा, हीट. तो एक्चुअली ये रेजिस्टर इज नथिंग बट अ हीटर. ओके, सो हमें यहाँ पर एक सिस्टम बोली थी, हमने उस सिस्टम को यहाँ पे बना दिए. आप देख सकते हैं कि ये एक ओपन सिस्टम है जिसमें से मास भी एंटर कर पा रहा है और एनर्जी भी एंटर कर रही है, मास भी लीव कर रहा है और एनर्जी भी लीव कर रही है. ओके, सो अब हमारे क्वेश्चन क्या है उनको हम देखते हैं और उसके अकॉर्डिंगली उनके आंसर देखेंगे हम लोग. सो पहला क्वेश्चन उन्होंने दिया है, डज हीट फ्लोज इनटू द सिस्टम, डज हीट फ्लोज इनटू द रेजिस्टर, सॉरी इनटू द रेजिस्टर. क्या कोई हीट फ्लो होगी रेजिस्टर में? आप नोटिस करो, रेजिस्टर का टेम्परेचर क्या होगा, हीटर है तो हाई होगा, और वाटर का टेम्परेचर कंपेरेटिवली क्या होना चाहिए, लो. ऑन दैट बेसिस क्या ऐसा पॉसिबल है कि लो टेम्परेचर वाटर से हाई टेम्परेचर रेजिस्टर पे हीट चली जाए? नो, एक्चुअली इट इज नॉट पॉसिबल. ठीक है, सो सबसे पहले हमने एक अज्यूम करके रखा है टेम्परेचर ऑफ वाटर इज लेस देन द टेम्परेचर ऑफ रेजिस्टर. ऑन दैट बेसिस हम ये बात समझ पा रहे हैं कि नो, हीट कैन नॉट फ्लो फ्रॉम लो टेम्परेचर वाटर टू हाई टेम्परेचर हीटर. सो इसका पहले का आंसर क्या आ जाएगा, नो हीट कैन नॉट फ्लो इनटू द रेजिस्टर. ओके, सिमिलरली अगर मैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ देखूं, इज देयर इज अ फ्लो ऑफ हीट इनटू द वाटर, यस, बराबर है क्या. हीटर का काम क्या है, हीट प्रोड्यूस करना, और हीट कहाँ एंटर कर रही है, सबके सब वो तो वाटर में जा रही है ना. So yes, heat flows into the water. Yes, there is a flow of heat into the water when electric current is supplied to the heater. जैसे इलेक्ट्रिक करंट दोगे तो हीटर हीट होगा, हीट होगा तो हीट कहाँ जाएगी, वाटर के अंदर जाएगी. ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, इज देयर एनी वर्क डन, कोई वर्क डन हो रहा है क्या? नोटिस करो, ये हमारी सिस्टम, इस सिस्टम का वॉल्यूम चेंज हो रहा है कि कहीं यहाँ पे कहीं बात की गई वॉल्यूम चेंज इन वॉल्यूम है करके? नहीं ना. सो अगर चेंज इन वॉल्यूम नहीं है तो कोई वर्क होने ना होने का सवाल नहीं उठेगा, क्योंकि वर्क हमेशा क्या बोलता है, पी डी वी, चेंज इन वॉल्यूम, बराबर है. तो जब चेंज इन वॉल्यूम ही नहीं है तो वर्क क्या हुआ, सीधा फाइनली जीरो. सो मैं यहां पर देख सकता हूं, एज देर इज नो चेंज इन वॉल्यूम, नो वर्क इज डन. ओके, सो हम यहाँ पे देख सकते हैं, as there is no change in volume no work is done. ठीक है, और हमें अगले क्वेश्चन में क्या कहा है, assuming the state of resistance to remain unchanged, यानी रेजिस्टर का स्टेट बदल नहीं रहा, जो भी उसका टेम्परेचर, जो भी इसकी कंडीशन थी वैसी की वैसी ही है, उस पर अप्लाई करना होगा फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या कहता है, वो सिंपल सी बात ले रहा है, क्या एनर्जी आ रही है, क्या एनर्जी जा रही है, और क्या चेंज इन एनर्जी उसके अंदर होगी. ओके, सो अगर मैं फर्स्ट लॉ थर्मोडायनेमिक्स अप्लाई करूं तो हम क्या लिख सकते हैं, डेल यू इक्वल्स टू क्यू माइनस डब्ल्यू. क्या कोई वर्क हो रहा है, नहीं, वर्क इज नॉट टू बी डन, द वर्क इज जीरो. ओके, क्या क्यू के बारे में क्या नोटिस कर सकते हैं, हीट रिलीज हो रही है ना सिस्टम में से, हमारा जो रेजिस्टर है वो हीट को कहाँ छोड़ रहा है, बाहर छोड़ रहा है, तो उसकी हीट तो कम हो रही है. ऑन दैट बेसिस हम क्या लिख सकते हैं, क्यू की वैल्यू क्या आएगी, माइनस क्यू. क्यू माइनस क्यू समझ में आ रहा है, क्योंकि हीट रिलीज हो रही है तो उसका साइन मैंने बाद में डाला है, माइनस डब्ल्यू जीरो. तो डेल यू इक्वल्स टू माइनस क्यू, विच माइनस साइन इंडिकेट कर रही है स्पेशली दैट इज हीट इज लॉस्ट बाय द रेजिस्टर टू द रनिंग वाटर, थस इंटरनल एनर्जी ऑफ द रेजिस्टर इज डिक्रीजिंग. सो जो हीट रिलीज हो रही है वो कहां से रिलीज हो रही है, उसके अंदर की इंटरनल एनर्जी, ठीक है, उससे उसकी हीट लॉस हो रही है. सो ऑन दिस वे वी कैन राइट करस्पॉन्डिंग आंसर्स. ठीक है, ए बी सी डी. सो आप इस क्वेश्चन के आंसर को स्पेशली नोटिस करें कि किस तरीके से उसके आंसर फ्रेम हुए हैं.